اقرا وارقى ورتل كما كنت ترتل فان منزلتك اخر ما تقرا حافظ قرآن پڑھتا جا چڑھتا جا تیری منزل وہاں پر ہے جہاں آخری آیت کو پڑھے گا وہی تمہارا جنت کا منزل ہے تو پڑھتا جا اور منزل طے کرتا جا حافظ قرآن کے والدین کو ایک کرامت کا حلہ پہنائے گا اللہ قیامت کے دن عزت کا حلہ دے گا پہچانے گا کہ یہ حافظ قرآن کے باپ ہیں ماں ہیں اس کے بعد بہت ساری باتیں ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ سایہ قرآن جو ہے صرف دین سکھاتا ہے عقیدہ سکھاتا ہے صرف سکھاتا ہے یہی سکھاتا ہے قرآن کے اندر انسانوں کی جتنی چیز کی ضرورت ہے دنیا کو چلانے سے لے کر کے آخرت تک سب چیز موجود ہے قرآن کے اندر سب چیز موجود ہے جب ہم لوگ پڑھیں گے تب تو اس لیے غور کرنے کے لیے اللہ نے فرمایا غور کرو اس کے اندر میں غور کرو سب سے طاقت زیادہ کس چیز میں ہے طاقت طاقتور دیش کا کون سا ہے امریکہ کیوں ہے ڈیفنس سسٹم بہت مضبوط ہے ڈیفنس سسٹم بہت مضبوط ڈیفنس سسٹم کیسے بنایا وہ کس چیز سے بنایا کہاں سے بنایا وہ اللہ نے فرمایا یعنی سائنس ہی ہے سائنس قرآن کا ہے کس چیز کا لیجیے گا آسمان کا علم ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا کیا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تیرے اوپر ایسی کتاب نازل کی جو ہر چیز کو بیان کی ہے جو انسان کی ضرورت ہے ہر چیز میں کیا چھوڑے گا تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ ہر چیز کو ہم نے اس کو واضح کر کے دے دیا ہے قرآن کے اندر کوئی چیز نہیں چھوڑے کہ کس نے کہا رب نے کہا کس کو کہا نبی کو کہا اس آیت کی تشریح میں ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کل علم و کل شیء ہر علم اور ہر چیز بیان کیا ہے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز اور ہر علم کو دیا ہے کون سا علم چاہیے آپ کو ٹیکنیکل چاہیے سائنس چاہیے آسمان کا علم چاہیے زمین کا علم چاہیے سورج کا علم چاہیے چاند کا چاہیے ستاروں کا چاہیے زمینوں کا چاہیے زمین کے اندر کا چاہیے پہاڑوں کا چاہیے مارول کا چاہیے سونے کا چاہیے چاندی کا چاہیے ذرات کا چاہیے کیمیکل کا چاہیے کون سا علم چاہیے ٹیکنیکل چاہیے آپ کو مواصلات کا چاہیے جہاز کا چاہیے ریل کا چاہیے گاڑی کا چاہیے سب کچھ قرآن کے اندر اللہ نے سکھایا اگر ایسا نہیں ہے تو قرآن کامل نہیں ہے ہم قیامت تک کے لیے نہیں ہو سکتا ہے لیکن ایک بات ہے کہ اللہ تعالی نے دین کے جو دین کا جو علم ہے جنت اور جہنم کا جو علم ہے شریعت کا جو علم ہے اس کو تفصیل سے ذکر کیا ہے کیوں کہ کہیں انسان کا زبان لڑکھڑا نہ جائے اور ایک زبان کے ایک لفظ کے چلتے تو جہنم مچ رہا ہے اس لیے اس کو تفصیل سے ذکر کیا ہے اور دنیا کا علم سائنس کا علم ٹیکنالوجی کا علم کہیں تو ایک آیت میں اس کو پوری دنیا کو سمیٹ دیا ہے کہیں ایک لفظ میں سمیٹ دیا ہے اور ان سب پر چھوڑ دیا ہے اس میں نہ شرک ہے نہ بدعت ہے نہ کفر ہے وہ کرتا جائے کوشش کرتا جائے غور فکر کرتا جائے وہ بڑھاتا جائے اپنا معاملہ اس میں اس کو چھوڑ دیا انسان کو لیکن جہاں جنت اور جہنم کا معاملہ ہے شرک اور کفر کا معاملہ ہے ایمان اور کفر کا معاملہ ہے نفاق کا معاملہ ہے اس ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت باریک کے ساتھ بیان کیا ہے اس لیے ہم لوگ سمجھ رہے ہیں صرف یہی ہے قرآن تبرک کی کتاب ہے قرآن اردو پر پڑھنے کی کتاب ہے ارے بھائی سارا کچھ ہے اس کے اندر دو تین چیز بالکل مختصر میں بناؤ بتاؤں گا صرف اشارے کے لیے کہ کیا نہیں ہے اس کے اندر لوہا لوہا سے کیا بنتا ہے سب مشینی ساری دنیا کی ہر چیز لوہا سے بن رہی ہے
पार्ट इसके अंदर है ही लोहा का, जहाज बनाइए, वो बनाइए, ये बनाइए, नदी वाला बनाइए, नाला वाला बनाइए, सड़क वाला बनाइए, क्या है, टैंक बनाइए, बंदूक बनाइए, हथियार बनाए, तलवार बनाए, मेजाज बनाए, एटम बम बनाए, कुछ भी बनाए, है ना। अल्लाह ने फरमाया وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع كثيرة, हमने लोहा उतारा है, जिस तरह कुरान उतारा है लोहा को भी अल्लाह उतारा है, उतारा है लोहा को, क्या है इसमें, فيه بأس شديد, इसमें सख्त ताकत है, किसने फरमाया, दुनिया की किसी किताब में है, लेकिन कुरान में है कि लोहा हमने नाजिल किया, इसमें सख्त ताकत है, वह मनाफा कतीरा, बहुत फायदे की चीज है, ताकत भी है फायदा भी है, दुनिया की कोई ताकत है तो लोहा के बगैर हो सकता है, हो सकती है, जिसने इस लोहा को इस्तेमाल कर लिया वही सुपर पावर हो गया, क्यों, अल्लाह ने फरमाया इसमें ताकत है, मिल गया टेक्निकल, मिला टेक्निकल, कहां छोड़ दिया मुसलमान टेक्निकल को, दूसरों ने, दूसरों लोगों पर तो इल्म सीखना हराम था, कोई अगर बाइबल के अलावा कोई दूसरा इल्म सीख लेता उसकी सजा क्या थी, मौत, अरे डेट में पूरे इलाके के लोगों को जमा ये करता, डेट में खोलता हुआ तेल में उसको डाकर डाल देता था, इसने बाइबल के अलावा दूसरा इल्म सीखने के लिए किया था, पाबंदी थी, इस्लाम आया, इस पाबंदी को खटाया, इसकी जंजीर को तोड़ा, नहीं इकरा पढ़ो, गुलाम पढ़ो, बादशाह पढ़ो, तजारत वाले पढ़ो, सब पढ़ो, किसी की जागीरदारी नहीं है, इल्म सब के लिए है, यही इस्लाम ने आकर तुम्हें को सिखाया, फिर यहां से लिया, तर्जमा किया, बढ़ता रहा, ये छोड़ता रहा, जाते रहा, इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया इन अल्लाह यरफा बिहाज़ल किताब अक़वामन अल्लाह ताला इस कुरान के जरिए से उसको बुलंदी तक पहुंचा देता है किसी कौम को, और किसी कौम को उसको जमीन के अंदर मिले मिट कर देता है, यानी जिसको, जिसने इस पर अमल कर लिया उसको अल्लाह ताला ने ऊपर उठा दिया, और जिसने इसको छोड़ दिया उसको जमीन निस्तनाबत कर दिया, क्या नहीं है भाई, टेक्निकल मिल गया ना, दुनिया के हीरे हीरे और मोती, सोने चांदी तो छोड़ दीजिए, तो बहुत जगहों में जिक्र है कुरान, हीरे मोती और मोंगे कितने कीमती धातु है, कहां निकलती है सब चीजें, हैं, पानी से ना, किसी किताब में जिक्र है, किसको पता चला इसको, इसके मुताबिक किसी किताब में नहीं है, कुरान में जिक्र है, हमारा जल बहरैन यल्तकियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबगयान यखरुजु मिनहुमा अल्लुलू वल मरजान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, दो समुंदर एक साथ चलता है, उसके अंदर में पर्दा डाला हुआ है अल्लाह का हुक्म, एक दरिया, एक समुंदर का पानी मिलकर अजवा नमकीन खारा मुंह में नहीं डाल सकते हैं, दूसरे समुंदर का पानी अजबुल फुरात मीठा, लेकिन एक दूसरे से मिलता नहीं है, इसी दो समुंदर से यखरुज मिनहुम अल्लुलू वल मरजान मोती और मोंगे निकलते हैं, है क्या नहीं है इसमें, मवासिलात का भी, टेक्निकल का जो सब है कि कहाँ है सब, गाड़ी के मुतालिक, उसके मुतालिक, उसके में से है, लेकिन टाइम नहीं है अभी, कुरान के मुतालिक सुनेंगे ना, दो तीन दिन बैठ कर तो सुनते रहेंगे, खत्म नहीं, कुरान के सिलसिले बहुत सारी चीज़ को पहले ही छोड़ दिया हमने, बहुत सारी चीज़ पहले छोड़ दिया, ये मार्बल जो लगा रहे हैं, मार्बल का जिक्र है कुरान में, इस दुनिया में है सब जिक्र है कुरान में, अमीनल जिबाल जुदुन बीदुन मुख्तलिफुन अलवान हुआ वकरा भी बसूद, इसी आयत में अल्लाह पूरा मार्बल को भर दिया है, अमीन अल जिबाल जुदगुन और मुख्तलिफ किस्म के पहाड़, बीजुन सफेद मार्बल, हमरुन लाल मार्बल, मुख्तलिफ अलवान अलग अलग ग्रेनाइट अलग अलग रंग के, वकरा भी बसूद और बिल्कुल काला ग्रेनाइट भी है, मार्बल का भी जिक्र है, हर तरह के मार्बल का जिक्र है, कहां से निकलता है, पहाड़ से निकलता है, सफेद है, लाल है, अलग अलग किस्म के हैं, और काला भी है, मिल गया,
और क्या चाहिए आपको? सब सवाल कीजिए आप। अब सवाल का दौर नमस्कार सवाल तो ये है, कोई चीज लाइए, कौन सा टेक्निकल लीजिएगा, आसमान के मुताबिक लीजिए, जमीन के मुताबिक लीजिए, क्यों चीज अल्लाह ताला हर चीज भर दिया है, जो इंसान अभी पहुंच भी नहीं पाया है वो सब भी कुरान में है, वो सब भी है। पहला आसमान का इल्म, दूसरा आसमान का इल्म, तीसरा आसमान का इल्म, चौथे आसमान का इल्म, पांचवें आसमान का इल्म, छठे आसमान का इल्म, सातवें आसमान का इल्म, उसके बाद और क्या है, अर्श का इल्म, कुर्सी का इल्म, उसके बाद फिर क्या है, सब इल्म है। दुनिया में कहां है आप? तो यहीं पर बस यही देखकर तो लगता है हम बड़े बन गए, और इतना कुछ सब कुछ मिलने के बाद, इतना टेक्निकल, इतना इल्म, इतना साइंटिस्ट बनने के बाद क्या कर रहा है कि इंसान बंदर से बना है, है? अभी तक पढ़ा रहा है कॉलेज में, यूनिवर्सिटियों में, इंसान बंदर से बना है। कार्ल मार्क्स की ये थ्योरी अभी भी पढ़ा रहे हैं, सब डार्विन थ्योरी पढ़ा रहे हैं कि इंसान बंदर से पैदा किया। अरे अभी तक बंदर क्यों नहीं हो रहा है? 2,000-3,500-700 साल में कोई बंदर का उसका नजर है कि कभी हुआ तो उसी वक्त बंदर खत्म हो गया, सब इंसान ही बन गया। और उस वक्त तो टेक्निकल का जमाना ही नहीं था, अब तो बंदर ला करके आदमी उसको नहाता है, साबुन लगाता है, कपड़ा पहनाता है, पैजामा पहनाता है, टोपी पहनाता है, चश्मे नहीं पहनाता, फिर भी बंदर इंसान नहीं बन रहा है, और इंसान बंदर से हो गया। और अभी भी पढ़ रहा है, बदकिस्मत की बात ये भी है, अभी भी पढ़ रहा है। भाइयों ये इंसान जो है ये असल चीज को खो दिया है, असल चीज को खोने के बाद जो मर्जी कर रहा है उसी को मान रहा है, असल जो मानने के उसी को नहीं, उसी को पीछे छोड़ा हुआ है। सबको चाहिए कि हमारा कुरान है कि मुसलमानों को पहला वाजिब है, पहले इस पर अमल करे, रिसर्च करे और दूसरों को पहुंचाए भी और कहे भी कि हमारा किताब ये, हमारी किताब ये, हमारा कुरान ये, कि दुनिया की सारा इन अल्लाह इस कुरान के अंदर अल्लाह ने दर्ज किया है। लेकिन अफसोस की बात है कि छोड़ा और पीछे चला गया, दूसरों ने पकड़ा ऊपर, अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम लोगों को सीखने सिखाने और इसके पैगाम को लोगों तक आम करने इंशाल्लाह। कुछ सवाल होंगे तो इंशाल्लाह खाने के बाद आप लोग कर सकते हैं इंशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह, शुक्र लगा, बहुत कीमती बातें हम लोगों ने सुनी, बहुत कीमती बातें सुनी अल्हम्दुलिल्लाह। और एक घंटा भी बयान हुआ और पता ही नहीं चला कि एक घंटा गुजर गया, और कुरान के ताल्लुक से बहुत ज़बरदस्त शेख साहब के पास मालूमात है। फिर कभी इंशाल्लाह मौका मिलेगा तो सुनेंगे, आप लोग अपने अपने इलाकों में बुला सकते हैं। वैसे शेख साहब पूर्णिया बिहार से साल में 2-3 मरतबा आते हैं, इंशाल्लाह आप लोग अपने अपने इलाके में बुलाएं, फ़ायदा उठाएं। और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस मजलिस को कबूल फरमाए, हम सबको कुरान पे अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हम सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमाए। माशाल्लाह आप हमारी दावत पर और हम सबकी दावत पर तशरीफ लाए, अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं, हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला सेहत हमारे शेख साहब को मजीद सेहत और ताकत अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। दिल का काम ले अल्लाह, हम जितने यहाँ लोग बैठे हुए हैं अल्लाह हम सब से दिल का काम ले, अल्लाह हम से राजी हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह जमात खड़ी होगी और नमाज के बाद कुरान को पढ़िए, बच्चों को पढ़ाने के बाद खाना होगा, और खाना खाने के बाद अगर कोई सवाल आप लोगों के दिमाग में हो तो इंशाल्लाह वो सवाल कर सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।